एक घंटा भी नहीं हुआ है बरसात को और ये पूरी सड़क डूब गई है। पानी भरेगा और हाँ पानी भर गया आगे। एक साइड रोड का पूरा डूबा हुआ है और आगे बहुत ज़्यादा पानी भरा है। लोगों की गाड़ियाँ भी बंद पड़ रही है, टू व्हीलर बंद पड़ जा रही है। शांति नगर पाइपलाइन रोड है।